नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश और आपका स्वागत है हमारे चैनल बी फाइन पर। तो आज दोस्तों मैं आपको एक खांसी ठीक करने का घरेलू एक नुस्खा बताऊंगा। तो आप दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और दोस्तों मैं आपको जो नुस्खा बता रहा हूं खांसी ठीक करने का, खांसी तो ये आपके लिए भी हो सकता है, आपके बच्चों के लिए या किसी दूसरे के, आपके घर में जो किसी को भी खांसी हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए आप जो इसको यूज़ कर सकते हैं। और मैंने दोस्तों इस नुस्खे को जो है बहुत बार यूज़ किया है, इसलिए मेरे को मालूम है कि ये फ़ायदेमंद है, इसीलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे यूज़फुल वीडियो आपके लिए बनाता रहता हूँ। और घंटी का बटन भी दबा देना, जिससे कि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले दोस्तों इस नुस्खे को कि खांसी का इलाज घर बैठे करने के लिए हमारे को एक 6 आइटम की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहला आइटम है अदरक। और अदरक तो आपके घर में मिल जाएगी। और दूसरा है हल्दी पाउडर, तो हल्दी पाउडर भी आपके घर में मिल जाएगा। और तीसरा है लौंग, जो कि आपको अभी फोटो में दिख रहे हैं। तो ऐसे लौंग भी आपके पास में मिल जाएंगे, और नहीं मिलेंगे तो भी 1-2 आइटम छूट जाएगा, तो भी ज़रूरी नहीं है इसकी, ठीक है ना। और लौंग के बाद में आपको एक और आइटम चाहिए, ब्लैक पेपर, जिसको काली मिर्च बोलते हैं कुछ लोग। और इसके बाद में दोस्तों हमारे को एक और आइटम की ज़रूरत पड़ेगी, उसका नाम है धनिया पाउडर, सूखा धनिया पाउडर, जैसा कि अभी आपको दिखाई दे रहा है फोटो में। और एक आइटम की ज़रूरत पड़ेगी, वो है शुगर। तो ये 6 आइटम है दोस्तों। और इन 6 आइटम से हमारे को जो है एक नुस्खा, कि एक आइटम तैयार करना है, जो उस आइटम को हमारे को जो है पीना है, और उसके द्वारा हमारी खांसी ऐसे ठीक हो जाएगी। तो इसके लिए दोस्तों हमारे को सबसे पहले एक कोई भी भगोले में या फिर धामे में, किसी में भी पानी गर्म करना है चूल्हे पर रखकर। और पानी गर्म करने से पहले ही उसमें जो आपको ये 6 आइटम है जो थोड़ा थोड़ा डालना है। और आपको दोस्तों पानी उतना ही लेना है, जैसे कि आपको जो है आधा गिलास पीना है तो आधा गिलास ही लेना है। और अगर आपको 1 गिलास पीना है तो 1 गिलास या उससे थोड़ा सा ज़्यादा रख देना है, जैसे क्योंकि हम जैसे उबालेंगे 2 मिनट तक हमारे को जो उसको उबालना है, तो उबालेंगे तो वो थोड़ा कम हो जाएगा, इसलिए हमारे को थोड़ा सा ज़्यादा ले लेना है। बाकी आपको जो जितना ज़रूरत है उतना ही आपको लेना है। और उसमें आपको दोस्तों थोड़ा थोड़ा ये डाल देना है, अदरक भी डाल देना है, काली मिर्च भी डाल देना है, धनिया पाउडर भी डाल देना है, और शुगर, काली मिर्च, लौंग, ये सब कुछ डाल देना है। सब कुछ डालने के बाद ही इसको जो है थोड़ा थोड़ा डालने के बाद ही इसको उबालना है। और 2 मिनट तक आपको जो इसी तरह उबालना है। और आपको दोस्तों इसमें एक बात और ध्यान रखनी है कि काली मिर्च और ये अदरक है ना, इसको जो कूट करके डाल देना, जिससे कि इसका जो टेस्ट है जो घुल सके पानी में, और उससे हमारी जो खांसी ठीक हो सके। तो इसके लिए दोस्तों आपको जो इस 2 चीज़ों को जो कूट कर डाल देना है इसके अंदर, पानी के अंदर। और फिर हमारे को 2 मिनट तक उबाल देना, लगातार धीमी आंच पर उबालना है। और धीमी आंच पर 2 मिनट तक उबालने के बाद दोस्तों हमारे को जो इसको नीचे रख देना है और ठंडा कर देना है। ठंडा करने के बाद दोस्तों हमारे को ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, जितना हम पी सकें उतना ही ठंडा करना है। बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, हमारे को ध्यान रखना है ये बात। और जिस टाइम ये पीने लायक हो जाए उस टाइम आपको जो है गिलास या फिर कप में स्ट्रेन करना है, कि सान लेना है इस पानी को। और सानने के बाद दोस्तों आपको जब इस पानी को पी लेना है। और ऐसे ही आपको दोस्तों दिन में 2 बार ज़रूर पीना है। और इसको अगर आप दोस्तों छोटे बच्चों को पिलाना चाहते हैं तो उसको उसके हिसाब से कम ही पिलाना है, ज़्यादा नहीं पिलाना है। और अगर आप खुद पीना चाहते हैं तो इसके लिए आप ज़्यादा गिलास या फिर 1 गिलास दोनों टाइम पी सकते हैं। और इसको पीने के बाद दोस्तों आपको जो है ज़्यादा मुंह खुला नहीं रखना है, मुंह बंद ही रखना है, या फिर अगर हो सके तो आधा घंटा सो जाना है ये पानी पीने के बाद में दोस्तों। वैसे ही दोस्तों आप जो पानी बनाकर लगातार 2 या 3 दिन पिएंगे तो आपकी खांसी या फिर आपके घर वालों में किसी को भी हो रही है तो उसको जो है ज़रूर जल्दी ठीक हो जाएगी, 100% गारंटी के साथ में। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और अपने उन दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कर देना जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलेंगे वापस अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।